ये हरा वाला पेपर जो है बिल्कुल पतला कूट टाइप में दिखता है। तो ये दोनों ही पेपर पंखे वाइंडिंग में इस्तेमाल होता है। आप किसी भी पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इस वीडियो में दोनों ही पेपर का इस्तेमाल करके दिखाया है। स्टार्टिंग कॉइल के होल में पेपर लगाने के लिए मैंने पहले से ही देखिए ये हरा वाला पेपर को कटिंग कर रखा है। इस कटे हुए हरा वाला पेपर को मैं स्टार्टिंग कॉइल के होल में लगा दूंगा, देखिए। और ये है 35 नंबर गेज का कॉपर वायर, जिसे हम अभी इस्तेमाल करेंगे। इस स्टार्टर की इतनी मोटाई है, इससे थोड़ा बड़ा साइज में इस पेपर को काट लेते हैं। बिल्कुल हल्का सा इसकी मोटाई से थोड़ा बड़ा साइज में इस पेपर को काटना है। और इस होल का जो साइज है उस साइज का ही पेपर काटना है। देखिए इस प्रकार का एक सफेद वाला इंसुलेशन पेपर काट लेते हैं। और ये होल के सामने देखिए, कहीं भी इतने दूर के अंदर कहीं से आप स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए ये सफेद इंसुलेशन पेपर है, जिसे स्टार्टर की मोटाई जितनी ही साइज में इसे इस प्रकार का लंबा काट लेना है। इसमें मैंने ये सफेद वाला इंसुलेशन पेपर क्यों डाला हूं, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। अब देखिए मैं इसमें 35 नंबर गेज का ये जो कॉपर वायर है उसे मैं इसमें इस प्रकार डालूंगा। इसे इस प्रकार से डालना है। देखिए पहले इसे सीधा घुमाना है, इस प्रकार से गोल गोल। ये सीधा घूमेगा गोल गोल, और इसे इसमें इस प्रकार से डाल देना है वायर को। ये स्टार्ट जब होगा तो ये सीधा घूमेगा गोल गोल, इस प्रकार से सीधा। उसके बाद जब दूसरे वाला कॉइल बांधेंगे तो ये उल्टा घूमेगा, इस प्रकार से ये उल्टा गोल गोल घूमेगा। फिर ये तीसरे वाले में इस प्रकार सीधा गोल गोल घूमेगा, फिर चौथे वाले में उल्टा गोल गोल घूमेगा। इसी प्रकार देखिए, पहले सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा। इसी प्रकार ये पूरे पंखे में, यानी कि इसे स्टार्टर में इसे लपेटा जाता है। देखिए मैंने इसमें सफेद वाला इंसुलेशन पेपर इसलिए डाल रखा है ताकि जब वायर को इसमें डालते हैं तो ये आराम से चला जाता है। जब इसे देखिए गोल गोल इस प्रकार घुमाया जाता है तो ये वायर आराम से इसमें चला जाता है, कोई परेशानी नहीं होता है, कहीं फंसता नहीं है। अगर ये सफेद वाला इंसुलेशन पेपर नहीं डालेंगे तो आपका वायर बार बार फंसेगा, आपको इसमें डालने में परेशानी होगी और वायर रगड़ भी खाएगा। रगड़ खाने की वजह से कॉपर वायर का इंसुलेशन छूटने का डर रहता है। अगर इंसुलेशन छूटेगा तो पंखे का कॉइल जल्दी शॉर्ट करने का कारण बनता है। ज्यादा दिन पंखा नहीं चलता है और पंखा शॉर्ट हो जाता है। इसलिए इस प्रकार का सफेद वाला जो पेपर मैंने डाल रखा है इस तरह से डाल लेना चाहिए। देखिए ये हमारा पहला कॉइल तैयार हो गया। इस प्रकार से देखिए सीधा हमने घुमाया था। अब ये दूसरा कॉइल उल्टा घुमाएंगे इस प्रकार से। ये पेपर देखिए इस प्रकार से सरका कर
देखिए इतना ही सरकाना है और इस प्रकार खींचकर इसे आगे बढ़ाना, यानी कि एक घर ही इस पेपर को सरकाना है। ये सफेद वाला पेपर को एक घर सरका के आगे बढ़ जाना है। फिर आगे वाला जब कॉइल लपेट लेंगे तो फिर इसे एक घर सरकाएंगे। इस तरह सरका के ये पूरा कॉइल लपेटते हैं। देखिए ये इसमें इस प्रकार उल्टा घुमाएंगे। देखिए अब इसे उल्टा गोल गोल घुमा के लपेटा जा रहा है। ये दूसरा कॉइल बन रहा है। दूसरे कॉइल को उल्टा घुमाना इस प्रकार से। देखिए पहला कॉइल सीधा घुमा है, दूसरा कॉइल उल्टा घूमेगा इस प्रकार से। फिर तीसरा कॉइल सीधा घूमेगा इस प्रकार से और चौथा कॉइल उल्टा घूमेगा। इसी प्रकार यहाँ से सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा होते हुए इसे खत्म करना है। याद रखिएगा, मैंने पहले ही बताया है। मैं पुराने जले हुए कॉइल को काटकर कभी नहीं गिनता हूँ। मैं हमेशा स्टार्टिंग कॉइल में 360 टन और रनिंग कॉइल में 380 टन डालता हूँ। दोस्तों मैंने पहला कॉइल में 360 टन डाला हूँ और दूसरे कॉइल में 360 टन ही डाल रहा हूँ। इसी प्रकार सारे कॉइल में स्टार्टिंग कॉइल में 360 टन ही डालूंगा। देखिए मैंने दूसरे कॉइल को भी कंप्लीट कर लिया है। ये पहला कॉइल मैंने इस प्रकार सीधा लपेटा था, उसके दूसरा कॉइल मैंने उल्टा लपेटा। अब तीसरा कॉइल जो बनेगा वो सीधा लपेटा जाएगा। जिस प्रकार पहला कॉइल को लपेटा गया उसी प्रकार ये तीसरा कॉइल को लपेटा जाएगा। अब इस सफेद वाला इंसुलेशन पेपर को एक घर आगे बढ़ा देते हैं इस प्रकार सरकाकर। एक घर आगे बढ़ाने का मेरा मतलब है कि एक स्लॉट इसे आगे बढ़ाना है या एक होल आगे बढ़ाना है। तो देखिए एक स्लॉट मैंने इस पेपर को आगे बढ़ा दिया है, यानी कि एक घर आगे बढ़ा दिया है। अब तीसरा कॉइल बनाया जाएगा। ये पहला कॉइल जिस प्रकार बनाया गया था उसी प्रकार तीसरा कॉइल बनाया जाएगा। दोस्तों जले हुए पंखे के कॉइल को जब काट कर निकाला जाता है तो उनके टर्नों को गिन लिया जाता है कि स्टार्टिंग कॉइल में कितना टर्न है और रनिंग कॉइल में कितना टर्न है। उन टर्नों के हिसाब से ही नए जो कॉइल लपेटा जाता है यानी कि बांधा जाता है, उसी हिसाब से उतना ही टर्न स्टार्टिंग कॉइल में और रनिंग कॉइल में दिया जाता है। देखिए अब ये तीसरा कॉइल भी कंप्लीट होने वाला है। देखिए ये मैंने तीसरा कॉइल भी कंप्लीट कर दिया है। देखिए मैंने सारे कॉइल को सीधा उल्टा करके बांध दिया है। ये आखिरी कॉइल बचा हुआ है जिसे बांधना है यानी कि लपेटना है। देखिए मैं आखिरी कॉइल लपेट रहा हूं यानी कि आखिरी कॉइल बांध रहा हूं। इसके बाद ये स्टार्टिंग कॉइल पूरा हो जाएगा। आखिरी कॉइल हमेशा उल्टा लपेटा जाता है क्योंकि पहला कॉइल सीधा लपेटा जाता है, इसलिए आखिरी कॉइल हमेशा उल्टा ही लपेटा जाएगा।
देखिए ये आखिरी कॉइल मैंने लपेट दिया है। अब इसके वायर को देखिए तोड़ देता हूं यहां से। अब इस सफेद वाले पेपर को सरका के बाहर निकाल लेते हैं। इसे पूरा बाहर निकाल लेना है क्योंकि सारा कॉइल बांधा जा चुका है, इसलिए इसे पूरा बाहर निकाल देते हैं। और देखिए यहाँ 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 ये पूरे जगह में लॉक लगाना है। देखिए ये 2 वायर कनेक्शन के लिए है। देखिए सफेद वाले इंसुलेशन पेपर को काटकर ही इस प्रकार का लॉक बनाया जाता है। देखिए मैं पहले से इसमें एक लॉक लगा कर रखा हूं और ये दूसरा लॉक मैं आपको लगा कर दिखाता हूं। देखिए इस प्रकार से आप चाहें तो इधर से भी लॉक लगा सकते हैं घुमा करके, जिधर से आपको सुविधा पड़े उधर से आप लगाइए। ये दोनों तरफ से किधर से भी लॉक लगाया जा सकता है। देखिए मैं इसमें लॉक लगा रहा हूं। इस लॉक को इस प्रकार धीरे धीरे पुश करना है, यानी कि धकेलना है और धकेलते हुए उस तरफ तक आ जाना चाहिए। देखिए ये इस प्रकार दोनों तरफ दिखना चाहिए हल्का हल्का। देखिए मैंने पूरे कॉइल में लॉक लगा दिया है। ये देखिए ये सभी कॉइल में मैंने लॉक लगा दिया है। देखिए इधर से भी देख लीजिए, ये सारे कॉइल में मैंने अच्छी तरह से लॉक लगा दिया है। देखिए स्टार्टिंग कॉइल पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। ये 2 वायर लीड के लिए निकाला जाएगा, यानी कनेक्शन के लिए निकाला जाएगा। लॉक इसलिए लगाया जाता है ताकि ये कॉइल जो है बाहर की ओर ना आए